क्या आप जानते हैं कि हम बिस्तरी करने से पहले क्या करना चाहिए या क्या पढ़ना चाहिए? आइए हम आपको बताते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, जब तुम में से कोई अपनी बहू से जमा यानी हम बिस्तरी करे तो कहे, बिस्मिल्लाह हिल्लाहुम्मा जन्नब न सयाताना वजन्नब बिस सईताना मारजकतना। अल्लाह के नाम के साथ शुरू करता हूँ। ए अल्लाह, हमें शैतान से बचा और शैतान को उस चीज से दूर रख जो तू हमें अता फरमाए। ये दुआ पढ़ने के बाद मियाँ बीबी को जो औलाद मिलेगी उसे शैतान नुकसान नहीं पहुंचा सकता।